क्या आप भी कफ से परेशान हैं? तो आप कभी ना कभी इससे इरिटेट तो हुए होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि कफ होता क्या है और इसके ट्रीटमेंट के लिए कौन सी मेडिसिन लेना चाहिए। कफ हमारी बॉडी का नेचुरल रिफ्लेक्स है जो एयरवेज को क्लीन करने के काम आता है। ये मेनली वेरियस रीजंस की वजह से हो सकते हैं, जैसे कि इन्फेक्शन, एलर्जी, धूल मिट्टी और पोल्यूशन से भी। कफ दो प्रकार के होते हैं, वेट कफ और ड्राई कफ। और वहीं इनके ट्रीटमेंट के लिए मेडिसिन की बात करें तो ड्राई कफ के लिए डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन और वहीं वेट कफ के लिए कोएफिनासिन। ये मेडिसिन मेनली कॉम्बिनेशन में आती हैं जो आप मेडिकल शॉप पर जाकर इजीली खरीद सकते हो। ये मेडिसिन आप नोट कर लीजिए ताकि जब भी आपको कफ परेशान करे तो ये वीडियो ढूंढना ना पड़े। मिलते हैं अगले शॉर्ट्स में, तब तक के लिए गुड बाय, स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी।